जलालाबाद आलू लेके। तो हम लोग घर जा रहे हैं। ये आ रहा है अपना ट्रैक्टर, तो चलते हैं ड्राइव हम। तो गाइस ये लोग मिल गए, इन्हें लेते जाते हैं हम घर पे। तो चलते हैं भैया, चलो। तो भैया चलते हैं। 1000 रुपये का आलू हुआ, 3000 रुपये की खाद ले ली, 3 बीघा आलू बहुत से पहुँच दिया। इस 3000 के आलू हुए। हम लोग ये पीछे देखो 3000 की खाद लिए जा रहे हैं। आलू बहुत सस्ते हैं। तो हम लोग जा रहे हैं घर। हम लोग सुबह के आए हुए हैं। तो भैया चलते हैं घर पे। थोड़ा हमारे एक लोग हैं, हम लोग ठेका पे खड़े, एक लोग हैं वो दारू ले रहे हैं, उन्हें पिला देते हैं, फिर चलते हैं घर। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं? घर की तरफ निकलते हैं। आप लोग वीडियो में बने रहें। तब तक हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को शेयर करें। तो भैया चलते हैं, चलते हैं गाइस। हम लोग पहुंच गए हैं घर पे। तो हम जा रहे हैं ट्रैक्टर से नीचे। अब हमारे अनुजैया लेके जाएंगे। तो भैया मैच खेलने यहाँ हो रहा है, मैच दिखाते हैं आप लोगों को। अपने भैया उठे, दरोगा बॉलिंग कर रहे हैं। बॉलर विमलेश कुमार दरोगा, बैटर अभिषेक मंगे। तो भैया ये हमारी पर्सनल समर है नहाने के लिए। कितना स्वच्छ पानी निकलता है इसमें। तो गाइस मैच खेल चुके हैं और हम जा रहे हैं घर। हम सनी भैया, सुनी, मनीष भी आ रहे हैं पीछे। 500 रुपये जीत गए हम लोग। तो भैया आ रहे मनीष, चलते हैं घर की तरफ। अभी भी मैच हो रहा है पीछे, लेकिन हम लोग जा रहे हैं। नहाएंगे, खाएंगे, दशा खराब है। तो मिलते हैं फिर। डीजल लेने इसमें 5 लीटर डीजल चल रही गाड़ी है। 2 ही लीटर आएगा। तो हम मनीष सनी जा रहे हैं डीजल लेने। आज पूरे दिन होगी क्या खेत की जुताई और ठुकाई खेत की। तो भैया चलते हैं, मिलते हैं वहाँ पे पहुँच। हम आगे टंकी पे डलवा रहे डीजल, 5 लीटर डीजल ले लिया। चलते हैं घर पे। हम लोग जा रहे हैं कन्नौज गाड़ी की सर्विस कराने मनीष भैया की। तो ये रही अपनी गाड़ी। तो पहुंचते हैं एजेंसी में, सर्विस भी करानी है। कितनी चल गई 2165 2000 चल गई, पूरी ओवर भी हो गई। तो चलते हैं गाइस, मिलते हैं फिर। तो गाइस हम लोग पहुंच गए हैं। कहाँ पहुंच गए? जलालपुर पनवारा। तो हम लोग ओवर ब्रिज पे नहीं चढ़े, नीचे से जा रहे हैं क्योंकि हमें जाना है एजेंसी। ये निकलेगा कन्नौज के बाहर। तो मिलते हैं एजेंसी में पहुंच के। आप लोग वीडियो में बने रहें। तो हम लोग बराबर चल रहे हैं। I could be your little baby, let me see your heart. You could be my little baby, come to my heart, come to me. I want you, come to me. Oh baby, come to me. I want you, come to me. गाइस हम लोग पहुंच चुके हैं एजेंसी। पहले अंदर चलते हैं, बात करते हैं, कितना टाइम लगेगा। तो गाइस गाड़ी जा रही है पासिंग के लिए, हम लिए जा रहे हैं, मनीष भैया ले गए। तो चलते हैं वहीं पे। तो ये रही, दिखाते हैं पासिंग कहाँ हो रही है गाड़ी। ये पासिंग
धुलाई होगी यहाँ पे, उसके बाद सर्विस होगी। कितनी गाड़ी हैं गाइस। ML होटल भी है TVS। ये तो सब पुरानी हो चुकी हैं, ये तो पुरानी हो चुकी है। धुई बात अब नहीं हुई थी। आज हमारी बाइक धुल चुकी है, ये रही पुरानी बन गई। तो अब चलते हैं अंदर सर्विस कराने, चलो आओ। हमारी गाड़ी गई थी चेक होने, आ गई है, अब होगी सर्विस। चढ़ गई ऊपर, दिखाते हैं आप लोगों को कैसे होती है सर्विस। 2 घंटे हो गए, अभी सर्विस नहीं हो पाई। अब मिस्त्री साहब आए हैं, सर्विस करेंगे। तो दिखाओ हमारी गाड़ी सर्विस। हमारी सर्विस हो गई है। अब गाड़ी मनीष भैया अपनी खुद बोल रहे थे यहाँ धुलते हैं, वो कहीं चले गए। तो भैया सुबह 12 बजे के आए हैं और 5 बज गया। अब चलते हैं घर पे, चलते हैं घर पे पहुँच के। तो फाइनली गाइस हम पहुँच चुके हैं घर। तो इस ब्लॉग को यहीं पे करते हैं एंड, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक बाय बाय टाटा। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट ब्लॉग में।